जो हड्डियों की कमजोरी दूर करेगा और कैल्शियम का निर्माण करेगा। तो उसके लिए मैं बहुत अच्छी मुद्रा बता रहा हूँ। सेकंड फिंगर, जिसे मिडल फिंगर कहते हैं, उसका अग्रभाग अंगूठे के अग्रभाग से मिलाएं, सेंस तीनों उंगलियां सीधी और दोनों हाथ इस तरह थाई पर रखिए। ये मुद्रा करते ही 5 मिनट में यहाँ पर आपको स्पंदन प्रकंपन महसूस होने लगते हैं। आपको आश्चर्य होगा, ये मुद्रा करते ही शरीर में ऑटोमेटिकली कैल्शियम का निर्माण शुरू हो जाता है। ये मुद्रा करने से जो हड्डियों में कटकट की आवाजें आती है, थोड़ा सा कहीं पैर गिर गया, हड्डी क्रैक हो जाती है, तो इसमें अच्छी राहत मिलती है। ये मुद्रा कम से कम 45 मिनट करें।